দিল্লির হোটেল থেকে চেক আউট হয়ে গেল, এরপর আমাদের নেক্সট ডেস্টিনেশন হলো আগ্রা। বাট প্রবলেম হয়ে গেছে, এখানে আমাদের কোনো বুকিংই নেই, কনফার্মেশন তো দূরের কথা। এখন আমরা কীভাবে যাবো আগ্রা সেটাই সব থেকে বড়ো টেনশন। এদিকে অলরেডি আমাদের অনেক লেট হয়ে গেছে, তার সঙ্গে আবার বৃষ্টি। এই সিচুয়েশনে এখন হিচহাইকিংয়ের কোনো অপশন নেই। স্টেশনের দিকে যাচ্ছি, দেখি কী হয়। কোভিডের জন্য কোনো লোকাল ট্রেন নেই, ব্যাস হয়ে গেল। বাস দেখলাম অনেক লেট করছে, তো ফাইনালি একটা শেয়ার কার পেয়ে গেলাম, ওটাই করেই চলে এলাম। যখন আমরা আগ্রা ঢুকছি তখন অলরেডি সানসেট হয়ে গেছে, আর বাইরে বেরিয়ে লাভ নেই, একটু পরেই অন্ধকার হয়ে যাবে। আর আমরা সারাদিন জার্নি করেছি, টায়ার্ডও ছিলাম, আর বেরোনোর এনার্জিও ছিল না সত্যি কথা বলতে। কালকে আবার সকাল সকাল উঠতে হবে। January 2021 আমরা এখন মেহতাবাগের সামনে চলে এসেছি সকালবেলা। এটা 6টায় ওপেন হয়ে যায়, আমার অলরেডি অনলাইনে টিকিট কেটে নিয়েছি, খুবই ইজি টিকিট কাটা, 20 rupees টিকিট। তো এটা 6টা থেকে ওপেন হয়ে যায়, এটা হচ্ছে এক্স্যাক্ট তাজমহলের অপোজিটে। এখানেও একটু রেস্ট্রিকশন ফলো করে, এখানে ট্রাইপড মাইক এগুলো অ্যালাউ না, অনলি ক্যামেরা অ্যালাউ। আর হ্যাঁ, এরকমই মোটামুটি ব্যাপার রুলস রয়েছে, তাদের আর একটু স্ট্রিক্ট হবে বেসিক্যালি এটার থেকে। তখন খুবই ফাঁকা, অ্যাকচুয়ালি কেউ নেই সেরকমভাবে, আর এখানে আলাদা লেভেলের ফগ আছে এখন। এবার মেন মেন ভিউ, যেটার জন্য লোকে আসে অ্যাকচুয়ালি মেহতাবাগে, এই হচ্ছে তাজমহল। তাজমহল সামনে আছে যমুনা নদী, আর এই যে পোর্শনটা আছে এইখানে অ্যাকচুয়ালি ব্ল্যাক তাজমহল যে গল্পটা আছে, বা এখানে তাজমহল হওয়ার কথা ছিল এই জায়গাটা। ২০২১-এ প্রথম তাজমহল দর্শন। এই জায়গাটা আছে, এই ওই যাচ্ছে আছে দেখা যাচ্ছে, যদি উড়ে দেখা যাবে। এইটা ময়ূর, এইটা ময়ূর এখানে। মেহতাবাগের সামনে আছি অ্যাকচুয়ালি, মেহতাবাগ এইখানে, মেহতাবাগ তার অপোজিটে একটা শপ রয়েছে। এখান থেকে স্ট্রেট গেলে একটা ফাঁকা মাঠ এরকম রয়েছে, মানে যেখান থেকে তাজপুর মানে তাজমহলের একটা আলাদা সুন্দর ভিউ রয়েছে। এই যে রাস্তা দেখা যাচ্ছে না, এই রাস্তাটা পাকা ছিল না। আচ্ছা, এই রাস্তাটা ছিল হচ্ছে মাটির, মানে মাটির বলবো কি, মানে ছোট রাস্তা, হ্যাঁ আনডেভেলপ রাস্তা ছিল এই জায়গাটায়। এবং অনেক সিরিয়াল বা ইয়ে মুভি এখানে শ্যুট হয়েছে, মানে অনেক সিকোয়েন্স পাওয়া যায়, তখন এগুলো ফাঁকা ছিল। আরও বেশি ডাইরেক্টলি মানে ওই এই রাস্তা থেকেই ডাইরেক্টলি একদম ইয়ে ছিল আর কি, বেশি মেহতাবাগ এই আগে পরে আমরা রাস্তা হবে বেশি গেলে।
তো এখান থেকে রাই দেখা তো এখন তো ডেভেলপ করে অনেকটা খুব ভালো রাস্তা করে এই জায়গাটা আনডেভেলপ এরিয়া ছিল পুরো একদম শুধু মেহতা বাগের জন্য আস্তে আস্তে পুরো জায়গাটা আসলে ডেভেলপ হচ্ছে লোকজন আসছে দাদা লোক যাবি আতা না আমারে কো খুব ভালো লাগবে দাদা লোক আমারে ইয়া পে আকে আলু পরোটা খুব খাবে ডিম পরোটা খুব খাবে ডিম টোস্ট খাবে ডিম টোস্ট কে সাথে মে দই হবে দই জমতা দাদা দই হ্যাঁ হ্যাঁ দই হবে ছাতনি হবে ছানা মে ছোলা হবে ছোলা খুব ভালো হবে आपका दुकान का नाम क्या है? मेरे दुकान का नाम है साबिर कोल्डिंग एंड फास्ट फूड। अच्छा एकदम मेहता बाग के ऑपोजिट भी है। बिल्कुल मेहता बाग टिकट विंडो के ठीक सामने है। एग्जैक्टली मेरा दुकान साबिर कोल्डिंग के नाम से मेरा दुकान है जो गूगल पे भी है और आप देख सकते हैं। आप पहला कस्टमर है हमारा दुकान पे आने वाला जो कोलकाता से आया लॉकडाउन के बाद में। हमारा बीवी को अपना बेटी बनाया है हमारा दीदी है कोलकाता में वो हमको ना बहुत प्यार करता है सासू माँ है वो हमारा तो लॉकडाउन टाइम में जब हम इधर बहुत परेशान था तो हमारा दीदी ने जो है हमको फ़ोन करके बात किया बोला दादा तुमको किसी तरह का कोई परेशानी है तो बताओ हम तुम्हारा मदद करेगा कुछ पेमेंट वेमेंट पैसा वैसा चाहिए तो बताओ हमने कहा दीदी अभी तो हमको ज़रूरत नहीं है ज़रूरत होगा तो बताएगा हमारा बच्चा बच्चा के बारे में उन्होंने सब के बारे में जानकारी ली सब खूब भालो लागबे खूब भालो है मैंने मैंने हमें खूब भालो लागबे तो मैं आपका तहे दिल से इस्तेमाल करता हूँ बहुत अच्छा लगा बहुत अच्छा लगा सुन के भी अच्छा लगा बंगाल से कोलकाता लोगों को आई लाइक बंगाली बंगाली पीपल आई लाइक टू मच लव थैंक यू बंगाली बंगाली दादा हमें खूब भालो लागबे एकदम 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 चलो थैंक यू सो मच वेलकम दादा वेलकम हेलो मेहता बाग से पिकअप किया यार भाई मेहताब बाग से पिकअप किया है मेहताब बाग से जा रहा हूँ ताजमहल साइड जा रहा हूँ चलो बिना भाई अभी कर रहा हूँ जरा ना देख ये जगह बस्ती रही और ये जगह से गाड़ी सीन टे जगह हाँ ये जगह थोड़ा सा रुक सकते थोड़ा सा रुक सकते पड़ी और गहरी नींद बड़ी आगे क्या मैं कहूँ सकीरे एक खटमल था सयाना मुझ पे था उसका निशाना चुनरी में घुस गया धीरे धीरे रिंग रिंग रिंगा रिंग रिंग रिंगा रिंग रिंग रिंगा रिंगा रे रिंग रिंग रिंगा रिंग रिंग रिंगा रिंग रिंग रिंगा रिंगा रे चिक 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 शूटिंग लोकेशन जेखने शूट हो चले एग्जैक्टली नहीं अभी तो जमीन एक्वायर किया है गवर्नमेंट ने बस मेट्रो भी हो रहा था मेट्रो भी स्टार्ट हो रहा है यहाँ पे काम हाँ मेट्रो स्टार्ट हो गया मेट्रो का फिलर लगने चालू हो चुके हैं वो लाएगा टाइम लगेगा होने में कंप्लीट होने में मेट्रो भी 25 सेंट तक बता रहे हैं चालू ये कौन सा ये ये जमुना जी का ब्रिज है अच्छा नेम कुछ है अलग कुछ है नेम वगैरह तो पता नहीं इन्होंने क्या रख रखा है इसका क्या बेटा स्ट्रेट कर टोटल यहीं पे बनी है टोटल पूरा ताजगंज में बना हुआ पूरा ताजगंज में क्या है फैसिलिटी ताजगंज में जो ताजमहल के नियर बाई के जो एरिया है ना वो है वहाँ पे बहुत ज्यादा कंजस्टेड अच्छा तो वो पुरानी बिल्डिंग बनी हुई है मतलब जब ताजमहल था उस टाइम पे जो बसते थे लोग मेन एरिया जो है वो वही है अच्छा ताजमहल के पास का अब ये जो है ये बेलनगंज इनको शायद 200-300 साल पुराने घर हो गए ये बने हुए यहाँ पे ये सब पुराने ही बने हुए हैं अब धीरे धीरे 200-300 साल पुराने घर है
ये पुराना आगरा यही है, आगरा ही जो सबसे पहले का जो आगरा था ना वो यही था, इतना ही बसा हुआ था। क्या नाम है? बिलनगंज। बिलनगंज, ओके। हाँ बिलनगंज, बिलनगंज है ताजमहल आगरा फोर्ट। जो किले की दीवारों में मेटेरियल लगाना बनने में, उसी मेटेरियल के घर बने खड़े हुए हैं। अब जैसे जैसे ये धीरे धीरे गिरते जा रहे हैं तो लोग चेंज करते जा रहे हैं, बनवाते जा रहे हैं अपना पूरा। तब से वो ऐसे ही खड़े हुए हैं। तो मतलब गवर्नमेंट अब देखो ये बना हुआ है, ये दीपक खरे का जो लगा हुआ है बोर्ड लगा है, ये आज का बना हुआ थोड़ी ना है, ये उसी टाइम का बना हुआ है। ये देखो ऊपर से सब टूटा फूटी ईंट भी, इसमें वो छोटी वाली ईंट यूज की गई है। ये बना हुआ मीनार बना हुआ है, ये उसी टाइम का बना हुआ है। इसके पीछे जितने भी घर बने हुए हैं ज्यादातर सब उसी टाइम के बने हुए हैं। अब जैसे जैसे वो गिरते गए तो लोगों ने फिर अपने हिसाब से नया कंस्ट्रक्शन करवा लिया। मतलब आगरा में थोड़ा बहुत पुराना घर बोले तो बहुत छोटा बचा है। हाँ हाँ भी बहुत बचे हुए भैया, क्योंकि जो पुराने मटेरियल यूज होते थे वो इतनी जल्दी खराब नहीं होते थे। यही बात है, अच्छी बात। अभी आज के टाइम के जो हमारे अभी अंग्रेजों, ये जो हमने पीछे जो ब्रिज देखा है लोहे वाला, ये अंग्रेज बना के गए थे, अब उन्होंने बना दिया, इतनी साल चल गया। अब ये गवर्नमेंट ने चेंज करके नया बनाया है, इसकी 80 साल की लिमिट रखी गई है, 80 साल में ये चल जाए वो भी बहुत बड़ी बात है। नया माल ज्यादा बेसिक 5 ईयर वारंटी होता है। रीजन ये है ना कि उस टाइम पे लोहा जो था वो भी उनका खुद ही का था, बनाना भी उनको अपने लिए ही था, तो उसमें वो प्योर मटेरियल लगता था, प्योर क्राफ्टमैनशिप, कोई ये नहीं ठगीबाजी नहीं चलता, कुछ भी कर दो। इसमें जो इन लोगों को टेंडर मिला है, अब उनको 100 करोड़ दे दिया कि 100 करोड़ बनाने, अब 100 करोड़ में से 85-70 बीमारी देंगे बस, बाकी का अब नेताओं को भी देना है, विधायकों को भी देना है, तो वो कहाँ से देंगे, उसी में से बचाएंगे, और फिर बचे हुए पैसे में कितना मजबूत मटेरियल लगेगा तो आप भी जानते हैं। किले की बिल्डिंग चालू हो गई यहाँ से, किला में हाँ हाँ अलाउड है, जोधा अकबर की शूटिंग इसी में तो हुई थी।